देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट लंग्स में चूँकि सूजन आता है निमोनिया में, तो उसमें खाँसी आती है, दम फुल्ली होती है, साँस लेने में तकलीफ़ होती है, इन्फेक्शन के कारण से फ़ीवर आती है, बच्चे को भूख नहीं लगती है, चिड़चिड़ापन आता है और उसके साथ-साथ जिसको बोलते हैं कि देशी भाषा में कि फेफड़ा बोलत है, तो आवाज़ आती है लंग से घों-घों करके, सूँ-सूँ करके और साँस लेने में परेशानी होने लगती है। तो इस तरह के लक्षण और पंजड़ा मारना भी किसी-किसी स्थिति में लोकल लैंग्वेज में कहते हैं कि ये बच्चा के पंजड़ा मारे थे। तो ये निमोनिया के लक्षण होते हैं ये सब। तो जैसे पंजड़ा मार रहा है तो उस समय देखा जाता है कि ये समस्या कभी-कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो किन स्थिति में डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है जब पंजड़ा ज़्यादा मार रहा है? देखिए, ये एक बहुत सीरियस कंडीशन भी हो सकता है जैसा आपने बताया था। तो ये निमोनिया का जब अटैक होता है छोटे बच्चों में विशेषकर, अगर फ़ीवर ज़्यादा आने लगे और उसे साँस लेने में तकलीफ़ हो रही है, खाँसी बहुत तेज़ हो रही है, ऐसी स्थिति में उसमें उस बच्चे में या बुज़ुर्ग में भी ऑक्सीजन की कमी होने की संभावना हो जाती है। तो जब भी फ़ीवर हो, खाँसी हो जो कि सुधार नहीं हो रहा है, तो तुरंत उसे चिकित्सीय देख-रेख में उनकी दवाइयाँ होती हैं, उनकी प्रॉपरली आइडेंटिफ़िकेशन होने के बाद एक प्रॉपर जो जाँच होने के बाद एंटीबायोटिक की आवश्यकता होती है, कभी-कभी इंट्रावेनस एंटीबायोटिक की भी आवश्यकता होती है, हायर एंटीबायोटिक्स की आवश्यकता होती है निमोनिया को ठीक करने के लिए, ब्रोंकोडायलेटर की आवश्यकता हो सकती है जो लंग्स में ऑक्सीजन की आपूर्ति को मेंटेन रखे। उसमें कभी-कभी किसी तरह की विशेष तरह की निमोनिया में स्टेरॉइड की आवश्यकता भी हो सकती है, तो उसे चिकित्सीय देख-रेख में ऑक्सीजन की आवश्यकता भी हो सकती है किसी-किसी बच्चों में यदि उनका शरीर या उनके नाखून अगर आप घर में देख रहे हैं उँगलियाँ नीली पड़ रही हैं, इसका मतलब कि ऑक्सीजन की तीव्र कमी हो रही है। इमीडिएट उसे आईसीयू में या उसे इमीडिएट हॉस्पिटलाइजेशन की आवश्यकता है वैसे कंडीशन में, और ऐसी स्थिति में चिकित्सीय देख-रेख में उनकी इलाज करानी चाहिए। लोगों का बहुत ये सवाल रहता है कि अगर किसी बच्चे को निमोनिया हो रहा है तो वो कितने दिनों में ठीक हो सकता है? ये निमोनिया के सीवियरिटी पे के सीवियरिटी पे डिपेंड करता है। सामान्यतः यदि आप प्रॉपरली चिकित्सीय देख-रेख में हैं, दवाइयों का सेवन कर रहे हैं, प्रॉपर गाइडलाइंस में रहते हैं, तो 1 हफ्ते के अंदर में निमोनिया ठीक हो जाने की संभावनाएँ रहती हैं। अगर बच्चे को हुआ है तो उस समय उसे खान-पान क्या दिया जा सकता है उसके सावधानी के तौर पे? देखिए, बच्चों में अगर निमोनिया आ रहा है तो खान-पान के रूप में कोई ठंडे चीज़ से परहेज़ रखना चाहिए, चेस्ट पर इन्फ्लेमेशन और नहीं हो, ठंड न लगे इसका ध्यान रखना चाहिए, और ज़्यादातर सूप का सेवन जो वार्म रहते हैं खाना, उस तरह का खाना, और जो सुपाच्य होता है जैसे मडगिल्ला होता है, गोलहत होती है, खिचड़ी होती है, सुपाच्य चीज़ें होती हैं, वार्म होती हैं, उन सब चीज़ों को देना चाहिए बच्चों को। और लेकिन जिस घर में जिस भी लोगों को निमोनिया है उसे निमोनिया का टीका, निमोनिया से बचाव का टीका सभी बच्चों को और बुजुर्गों को अवश्य दिलाना चाहिए। वैसे विशेष बुजुर्गों को जिनको की कोई कोमॉर्बिड कंडीशन है, डायबिटिक है, ब्लड प्रेशर है, कार्डियक इश्यूज़ है, रीनल इश्यूज़ है, किडनी के प्रॉब्लम है, उन लोगों को भी निमोनिया से बचाव का टीका अवश्य दिला लेना चाहिए।